Good morning, all of you. How are you all? Today I am going to teach you chapter 12 from our railway carriers. Okay, so let's start our new chapter. Is there any journey that you remember well? What are the things that you saw and did during the journey that made it memorable? Let us read a poem about a railway journey. तो इसमें कवि कह रहा है कि क्या आपने कभी यात्रा की है और आपको वो याद है अच्छे से, और ऐसा क्या था उस यात्रा में, आपने ऐसा क्या देखा जो आपको वो यात्रा याद है और आपने ऐसा क्या किया था। देखते हैं, हम इस पोएम में पढ़ते हैं। फास्टर देन फेयरीज, फास्टर देन विचेस, ब्रिजेस एंड हाउसेज, हेजेस एंड डिचेस, एंड चार्जिंग along like troop in a battle, all through the meadows, the horses and cattle। तो इसमें कवि क्या कह रहा है, पोइट कह रहा है कि जो ट्रेन है वो किससे फास्टर है? विचेस से, यानी फेयरीज से, विचेस से, इनसे भी फास्ट है। और जो ट्रेन के रास्ते में क्या क्या चीज़ें पड़ती हैं? ब्रिजेस भी पड़ते हैं, ब्रिज यानी पुल जो होता है बच्चों, वो घर भी होते हैं। हेजेस यानी कांटेदार झाड़ियाँ यानी जंगलों का भी वो होता है ना। और चार्जिंग अलोंग लाइक ट्रूप इन अ बैटल, और वो ट्रेन कैसे चलती है? यहाँ से चार्जिंग का मतलब है बहुत ही तेज़ गति से मूव, चार्जिंग रशिंग एट अ ग्रेट स्पीड, यानी बहुत तेज़ स्पीड में चलती है, जैसे कि जो सैनिक युद्ध में जा रहे हों। ऑल थ्रू द मिडोज द हॉर्सेज एंड कैटल, और वहाँ पे उन्हें क्या दिखता है? मिडोज यानी हरे भरे मैदान भी दिखते हैं, और वहाँ पे हॉर्सेज और कैटल भी दिखते हैं, यानी घोड़े और मवेशी भी दिखते हैं। ऑल ऑफ द साइड ऑफ द हिल एंड द प्लेन फ्लाई एज थिक एज ड्राइविंग रेन। उसमें क्या रहता है, उनको वहाँ पे काय की साइड भी दिखती है ट्रेन में। अगर आपने भी देखा होगा, हम ट्रेन में जाते हैं तो ट्रेन सभी जगहों से होकर गुजरती है। जैसे पुल काय पे बना होता है, नदी ने पे बना होता है, तो पुल से होकर तो हमें पुल भी दिखाई देते हैं। हिल्स पहाड़ी इलाकों से भी होकर गुजरती है, मैदानी इलाकों से भी होकर गुजरती है। और वो कैसे? फ्लाई एज थिक एज ड्राइविंग रेन, और वो कैसे चलती है? जैसे बहुत तेज़ बारिश हो रही हो। जो आपने देखा होगा, जो एक्सप्रेस ट्रेन होती हैं, जो आज के टाइम की ट्रेन है, वो कैसी हैं? बहुत फास्टली मूव करती हैं। एंड एवर अगेन इन द विंक ऑफ एन आई पेंटेड स्टेशन विशल वाई। और वो क्या कहते हैं कि ऐसा पलक झपकते ही क्या होता है कि स्टेशन, दूसरा स्टेशन ही चेंज हो जाता है। विसल बजते ही ट्रेन अपनी सीटी बजाती है, उस स्टेशन तुरंत निकल जाता है। हेयर इज़ ए चाइल्ड हु क्लैम्बर्स एंड स्क्रैम्बल्स ऑल बाय हिमसेल्फ एंड गैदरिंग बैम्बल्स। यहाँ पर एक चाइल्ड है जो कैसा है, जो चढ़ता भी है और कैसा है, मूव, मतलब स्क्रैम्बल का मतलब होता है दोनों हाथ पैरों का यूज़ करके मूव कर रहा है, चढ़ने की कोशिश कर रहा है, चढ़ रहा है। ऑल बाय हिमसेल्फ एंड गैदरिंग ब्रैम्बल्स, और क्या कर रहा है कि उसके रास्ते में जो भी मतलब कांटे इकट्ठे हुए हैं, वो सब के साथ चढ़ता ही जा रहा है। हेयर इज़ ए ट्रैम्प हु स्टैंड एजेस। यहाँ पे एक ट्रैम्प से यहाँ मतलब है एक अननोन पर्सन है, जो होमलेस पर्सन है, वो है जो क्या कर रहे हैं? खड़े हैं और उसको टकटकी बांध के देख रहे हैं बच्चे को। एंड हेयर इज़ द ग्रीन फॉर स्ट्राइनिंग द डेजीज, है ना। तो वो क्या करते हैं, और क्या कर इसके स्ट्राइनिंग का मतलब एक हार है उनके पास डेजीज के लिए, डेजीज का। हेयर इज़ ए कार्ट रन अवे इन द रोड लंपिंग अलोंग द मैन एंड लोड। या वहाँ पे एक कार्ट भी है रोड पर, वो क्या कर रहा है? सामान को और मनुष्यों को इधर से उधर, यानी यात्रियों को इधर से उधर ले जाने का कार्य कर रहा है। एंड हियर इज़ ए मिल एंड देयर इज़ ए रिवर, और यहाँ पर एक कारखाना भी है और उधर एक नदी भी है। ईच ग्लाइम्स एंड गॉन फॉर एवर, और यहाँ पे क्या है? सब ग्लाइम्स भी है, और यानी एक ग्लाइम से मतलब है एक अचानक आ जाने वाला व्यू। आपको कोई चीज़ अचानक से दिखती है और वो तुरंत चली भी जाती है। गॉन फॉर एवर, हमेशा के लिए चली जाती है, क्योंकि वो ट्रेन आपको दिखाने के लिए रुकेगी थोड़ी ना, है ना। तो आई होप बच्चों ये छोटी सी पोएम थी, आपने एंजॉय की होगी। थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे, बाय बाय, टेक केयर।